हेलो, तो कैसे हो आप लोग। आज हम लोग जा रहे हैं करिश्मा के टायर डलवाने के लिए। दोनों टायर हमारे ख़राब हो चुके हैं, आगे और पीछे के। तो हम लोग एमआरएफ के स्टोर में जाएंगे, वहाँ जाके देखेंगे कितने के आते हैं दो टायर। तो मैं आपको बताता हूँ आगे कितने के आते हैं। तब तक के लिए अभी छोटी सी राइड का मज़ा लीजिए। कि देखो, हमने टायर तो अभी तक खोल चुके हैं। यहाँ से दो टायर आगे और पीछे के लिए। ये देखो, यहाँ पर ये दो जन खड़े हुए भी हैं। ये दो टायर हमने लिए। दो टायर हम लोग को पड़े 3600 के। तो भैया वो टायर खोल रहे हैं। अब देखते हैं, आपको बाद में बताता हूँ टायर फिट होने के बाद। हम लोग ने इसके अंदर अभी तक ट्यूब डाल दी थी, हमारा टायर ख़राब हो गया। तो अभी भैया उसे साफ़ कर रहे हैं। साफ़ करने के बाद ट्यूबलेस टायर लगवाएंगे वापस। तो देखो, इसे साफ़ करते आप इधर आओ एमआरएफ के अंदर और यहाँ से डलवाओ। ये सर्विस देते हैं। ये देखो, टेरोडी कंपनी का आता है। 1 ईयर वारंटी होती है इसके अंदर। अब इसकी वारंटी तो बाकी है। तो अब हम लोग ये डलवा रहे हैं, इसे लगा रहे हैं। इसमें पहले ऑयल डालना पड़ता है, तो थोड़ा स्लिप होता है। और यहाँ पर भी थोड़ा ऑयल डालना पड़ता है। ये उसे घुसा के चेक करते कि बराबर है क्या। और अब ये भैया चेक कर रहे हैं कि हवा कैसे लीक तो नहीं हो रही। तो देख लो, सीख लो आप लोग भी कैसे हवा चेक करनी होती है, लीक हो रही है कि नहीं हो रही। मतलब हमारा टायर कंप्लीट है, कैसे लीक नहीं है, इनने चेक कर लिया।